हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आज होने वाला है एक्सप्लोशन पार्ट 3 इन नानी हाउस। गाइस, यहाँ पे है चीज़ें। अब इनको मैं सारा उचड़ मुचड़ कर देता हूँ। अब यहाँ पे है फ़ोन। एक मिनट। ओके गाइस, हो गया है। तो अब मैं सबको यहाँ पे लगा देता हूँ। एंड एक्सप्लोशन की चीज़ें रेडी हो चुकी हैं। नाउ इस फ़ोन की बात। देखो, नहीं चल रहा ना। पता नहीं एक्सप्लोशन हो गया इसका। तो अब इस कार की बारी। और ये हो गया एक्सप्लोशन। ये दोनों का जरा इनका एक्सप्लोशन पहले मैंने एक्सप्लोशन। ये देखो, ये दो कार है ना, आपको दिख रही है। अब इनका भी एक्सप्लोशन हो गया ना, एक्सप्लोशन। अब ये ड्रोन अभी देखो चल रहा है ना। ये देखो, हो गया ना इसका भी एक्सप्लोशन। देखो देखो देखो, नहीं चल रहा ना, हुआ ना एक्सप्लोशन। ये बाइक है, इसका एक्सप्लोशन करे। एक्सप्लोशन हो गया इसका भी। गाइस, सब्सक्राइब टू माय चैनल, hit the like button